हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल प्रिशा मी एंड माय वर्ल्ड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आकांक्षा मुंजाल। आज का टॉपिक है होम रेमेडीज़ कोल्ड एंड कफ के लिए। विंटर सीज़न आ ही चुका है और इस सीज़न में ज़्यादातर बच्चों में, बड़ों में, सभी में कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम आई जाती है। तो कैसे हम इस प्रॉब्लम को घर में कुछ होम रेमेडीज़ के थ्रू दूर करें और बार बार हमें डॉक्टरों के पास ना भागना पड़े, इस बारे में हम बात करेंगे। तो आज मैं 3 होम रेमेडीज़ लेके आई हूँ आप सभी के लिए और इसकी वीडियो भी मैं ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि फ़र्स्ट होम रेमेडी है टर्मरिक मिल्क एंड सेकंड है बेसन का शीरा और थर्ड है तुलसी अजवाइन का काढ़ा। मैं आपको बता दूं कि अगर आप बेसन का शीरा या टर्मरिक मिल्क ख़ास तौर पे जब भी आप लें, उसको रात में ही यूज़ करें। रात को सोने से पहले अगर आप लास्ट मील अपना लेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा असरदार होगा। तो आइए चलिए देखते हैं टर्मरिक मिल्क कैसे बनाते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं हल्दी वाला दूध। हल्दी वाले दूध के लिए मैंने 1 कप दूध ले लिया है। यहाँ पे मैंने एक फ्राइंग पैन ले लिया है और 1 कप दूध को मैं गरम करने के लिए इसमें डाल रही हूँ। हल्दी वाले दूध के लिए मैंने यहाँ पे आधा इंच हल्दी ली है। ये कच्ची हल्दी आपको अब विंटर सीज़न में इजीली मार्केट में मिल जाएगी। इस हल्दी को पहले मैंने इससे छील लिया है और अब मैं इसे ग्रेट करके मिल्क में डालूंगी। ग्रेट की हुई हल्दी मैंने दूध में डाल दी है और इसको मैं स्टिर करूँगी स्पून की हेल्प से। इसको तेज़ आंच पे अच्छे उबाले आने दूंगी। जब इसमें अच्छे उबाले आने लग जाएं, इसे 2-3 मिनट के लिए उबालते रहें, बॉईल होने दें अच्छे से। लास्ट में इसे छान के जब इसमें इस तरीके से अच्छे उबाले आ जाएं तो आप गैस बंद कर दीजिए। ये देखिए मेरा हल्दी वाला दूध बनके रेडी है। हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बेसन का शीरा बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने एक फ्राइंग पैन ले लिया और इसे मैं गैस में ऑन करूँगी। इसके लिए मैंने बेसन लिया है। मैंने यहाँ पे फ्राइंग पैन ले लिया है। 2 चम्मच मैं यहाँ पर बेसन डालूँगी। इसे मैं पहले ड्राई रोस्ट कर लूँगी। 2 से 3 चम्मच। जब ये थोड़ा ड्राई रोस्ट हो जाए तो उसके बाद मैं इसमें 1 चम्मच घी डालूँगी। बिल्कुल लो फ्लेम पे बेसन को मैं रोस्ट करूँगी। ध्यान रहे इसमें गांठें ना बने।
जब बेसन रोस्ट हो जाए तब मैं इसमें 1 गिलास दूध डालूंगी। एक से 1.5 गिलास मिल्क डालने के बाद अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ, शुगर। जितना बेसन आपने लिया है ध्यान रहे कि चीनी भी उतनी डालिए। अगर आपने 3 चम्मच बेसन लिया है तो 3 चम्मच ही आप इसमें शुगर डालिए। अच्छे इसमें बॉईल आने दीजिए। ये तीनों होम रेमेडीज़ अर्ली स्टेज के लिए ही हैं। अगर बच्चे में या बड़ों में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, फ़ीवर आ जाता है, तो प्लीज़ डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं और उससे पहले घर में ही ये होम रेमेडीज़ अप्लाई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय बाय।